फ्रेंड्स ये सेट आया है लेनोवो कीट नोट, चूँकि डेट आया था मेरे पास, मैंने इसका CPU रिवॉल्व किया, सेट तो परफेक्ट ऑन हो गया। अभी कस्टमर इसको ले गया, सिम डाल के देखा तो सिम काम नहीं कर रहा है, क्योंकि मैंने जब इसका चेक किया IMEI तो IMEI इसका है ही नहीं इसके अंदर। तो हम इसका जो पुराना IMEI है सेट का उसको इसमें डालते हैं। और प्लीज़ आपसे मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप इसमें IMEI चेंज ना करें, जो IMEI इसका लीगल है वही आप इसमें इंस्टॉल करें। इसका IMEI चढ़ाता हूँ, सेट स्विच ऑफ कर देना सेट स्विच ऑफ किया और आपको ये मॉडम मेटा है। इससे जो मीडियाटेक का CPU जो आ रहा है, सब CPU का IMEI इससे हो जा रहा है। कुछ नहीं करना, आपको कोई बटन नहीं दबाना, आपको डायरेक्ट सेट कनेक्ट करना है। डायरेक्ट आपको यहाँ कनेक्ट करना है और USB इंसर्ट करना है डायरेक्ट। ये देखो सेट कनेक्ट हो गया। ये देखो चल रहा है सेट। ये देखो सेट कनेक्ट हो गया अपना, हो गया कनेक्ट। अब आपको यहाँ आना है सर्च टूल, इसमें आपको IMEI रिपेयर इसका करना है। IMEI डाउनलोड पे क्लिक करो। आपको क्या करना है, फ्रॉम टारगेट क्लिक करो। ओके, इसका देखो IMEI ये है पुराना वाला, आपको कुछ नहीं यहाँ करना, राइट हो गया IMEI। ये देखो राइट IMEI टू टारगेट सक्सेसफुल, अभी ये हो गया IMEI। ओके ठीक है, अपना सेट निकालते हैं। देखो सेट निकालते हैं और सेट का बैटरी निकालते हैं, दोबारा लगाते हैं, सेट ऑन करते हैं। ये देखते हैं IMEI इसका रिपेयर हुआ या नहीं हुआ। अभी इसका बैटरी चार्ज नहीं, आपको IMEI शो करा दूँ। ये देखो इसका IMEI आ गया और स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं IMEI 803 और 811 803, ठीक है। सो थैंक यू फ्रेंड।